गाइस, कभी भी आपने जहाज़ में सफ़र किया होगा तो आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी कि हमें जो भी खाना दिया जाता है उसमें 30% ज़्यादा नमक होता है। ऐसा क्यों होता है मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं। ऐसा इसलिए करा जाता है जब आप विमान में बैठते हैं और जब वो टेक ऑफ करने के लिए रेडी होता है, ज़्यादा ऊंचाई पर जाते हैं, उससे एयर प्रेशर कम हो जाता है और ड्राइनेस हो जाती है, जिसके कारण हमें टेस्ट कम आता है और उसी को मेंटेन करने के लिए 30% ज़्यादा नमक डाला जाता है हर खाने में। तो गाइज, ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए मेरे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।